સરસ મજાના એક નવા વિડીયોમાં આપ સૌ વિદ્યાર્થી મિત્રોનું સ્વાગત છે આજે આપણે જોવાના છીએ સ્વ અધ્યયન પોથી ધોરણ પાંચ ભાગ નંબર ત્રણ એમાં ચેપ્ટર નંબર નવ હિન્દીમાં કેસા શ્યોર એ પાઠનું આપણે સ્વ અધ્યયન પોથીમાં એનું સોલ્યુશન જોવાના છીએ કેસા શ્યોર પેલો પ્રશ્ન છે આપણે જોઈએ सही विकल्प चुनिए। पेलु जो है शब्दार्थ की सही जोड़ पहचानिए तो अनूठा एट्ले उत्तम आ जवाब हाचो से बीजो मुझे पहचानिए तो हलवा तो मेरा भी बनता है तो गाजर का बनता है तीसरा मुझ से कचूमर बनता है या ककड़ी चौथा दूधी के लिए हिंदी में किस शब्द का प्रयोग होता है लौकी प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए पहला प्रश्न कौन सी सब्जी कलगी कलगीदार होती है तो बैगन की सब्जी कलगीदार होती है दूसरा प्रश्न कच्चे टमाटर का रंग कैचा होता है तो कच्चे टमाटर का रंग हरे रंग का होता है तीसरा प्रश्न है कौन सी सब्जियों का स्वाद कड़वा होता है तो करेला का स्वाद कड़वा होता है चौथा प्रश्न सभी सब्जियाँ किस सब्जी के बिना अधूरी है तो सभी सब्जियाँ आलू के बिना अधूरी है पांचवा प्रश्न कौन सी सब्जी के हलवा बन सकता है तो गाजर और लौकी का हलवा बन सकता है छठा टमाटर का स्वाद कैचा होता है तो टमाटर का स्वाद खट्टा मीठा होता है सातवां प्रश्न ऐसे फल बताइए जिनकी सब्जी भी बनती है आम केला अंगूर, अंगूर अमरूद आदि फलों से फलों की सब्जी भी बनाई जाती है आठवां प्रश्न मसालों से रसोई में क्या फर्क पड़ता है तो मसालों से रसोई में स्वाद और सुगंध मिलती है प्रश्न बे ब सूचना अनुसार उत्तर लिखिए जमीन के नीचे पैदा होने वाली सब्जियाँ इसमें आलू मूली गाजर रतालू, प्याज और लहज आती है दूसरा बेलों पर होने वाली छब्जियाँ इसमें ककड़ी तोरई, करेला लौकी कुम्हडा अने परवल कच्छुमर में उपयोग की जाने वाली सब्जियाँ तो इसमें बंद गोभी बीट मूली प्याज गाजर और ककड़ी चौथा प्रश्न कच्ची खाई जा सके ऐसी सब्जी है इसमें टमाटर मटर मूली ककड़ी बंद गोभी और बैगन आता है प्रश्न दूसरा इसमें क नीचे दी गई सब्जियों के रूप रंग रूप आकार या स्वाद के बारे में दो दो वाक्य लिखिए इसमें पहला है गाजर तो गाजर लाल रंग का होता है गाजर मीठा होता है गाजर लंबा और एक लंबा और एक ओर से नुकीला होता है दूसरा लौकी लौकी हरे रंग की ओर लंबी होती है लौकी का हलवा बनता है तीसरा है टमाटर टमाटर लाल रंग का होता है उसका खट्टा मीठा स्वाद सबको अच्छा लगता है टमाटर गोल होता है चौथा है बैगन बैगन काले रंग का होता है उसके माथे पर हरे रंग की कलगी होती है बैगन गोल या लंबा होता है पांचवा है करेला करेला हरे रंग का होता है वह ज्वर मधुप्रमेह जैसी बीमारियों ठीक करने में उपयोगी है उसका स्वाद कड़वा होता है उसके दोनों छोर नुकीले होते प्रश्न तीसरा है नीचे दिए गए चित्र का वर्णन कीजिए यह सब्जी मंडी का चित्र है सब्जी मंडी में सब्जी की दुकानें लगी हुई है दुकानों पर ग्राहक खड़े हैं एक दुकानदार की सब्जी बिकी नहीं है वह ग्राहक की राह देख रहा है दूसरे दुकानदार के पास से एक लड़की सब्जी खरीद रही है एक ठेले वाला भी दिखाई दे रहा है वह सब्जी बेच रहा है ठेले वाला ग्राहक स्त्री को बैगन दिखा रहा है स्त्री के पास एक बच्चा भी खड़ा है जमीन पर कपड़ा बिछा कर दो स्त्रियां सब्जियां बेच रही है उनकी सब्जियां टोकरियों में रखी हुई है एक स्त्री के पास ग्राहक नहीं है वह उदास बैठी है दूसरी स्त्री के पास दो खरीदार खड़े हैं एक लड़का पिंडी ले रहा है एक स्त्री सब्जी का भाव पूछ रही है मंडी के नज़दीक से रास्ता गुजरता है मंडी के दोनों ओर पेड़ भी दिखाई दे रहे हैं चौथा प्रश्न है नीचे दिए गए चित्र को देखकर हिंदी और गुजराती में नाम लिखिए तो पहला जो पहला है आलू और बटाटा दूसरा है शक्करकंद और शक्कर तीसरा करेला गुजराती करेला चौथा है लौकी दूधी पांचवा है पिंडी गुजराती में पिंडो चौथा है बंद कोभी, फुल गोभी कोबीज सातवा है फूल गोभी फ्लेवर आठवा मटर वटाना नौवा है बैगन रिंगन और दसवा है शलगम यानी बीट प्रश्न चार बह सब्जियों के सूची बनाइए और सूची में अपनी मनपसंद सब्जियों के सामने सही का निशान कीजिए सब्जियां है और मनपसंद सब्जियां है लिखिए सब्जियां में देखें तो आलू फूलगोभी, शकरकंद, धनिया करेला अदरक आपको जो मनपसंद है यहाँ पर सही का निशान कर देना लौकी मटर गाजर बंद गोभी मिर्च भिंडी टमाटर बैगन शलगम और ककड़ी चौथा प्रश्न कौ है भिन्न शब्द पर गोला कीजिए जैसे ककड़ी गाजर बंद गोभी और केला तो केला पर भिन्न शब्द है तो उस पर गोल कीजिए इस तरह से पहला है कनेर धनिया गुलाब और चमेली तो धनिया अलग होगा भिन्न होगा दूसरा है मिर्च अदरक फूलगोभी और लग चुन तो फूलगोभी अलग होगा तीसरा है पपीता मूली आम और अनार तो मूली अलग होगी चौथा है पालक गाजर सेब और लौकी तो सेब भिन्न शब्द होगा पांचवा है पिंडी बंद गोभी तुरई और केला तो केला भिन्न शब्द होगा चौथा है ड नीचे कोष्टक में बा, बाईस सब्जियों के नाम छिपे हैं उन्हें ढूंढिए उन पर गोला कीजिए और नीचे लिखिए तो हमने इस तरह से कर दिया है आपको भी ऐसे कर लेना है नीचे नाम लिख दिए हैं तो इस तरह आपको भी लिखना है मूली बैंगन फूलगोभी बंद गोभी प्याज आलू टमाटर तुरई मिर्च धनिया रतालू लौकी कुदरू कद्दू पालक लहसुन शक्करकंद भिंडी अदरक करेला और पांचवा प्रश्न है निम्नलिखित महावरों के अर्थ लिखकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए पहला है जोक। तो छेड़छाड़ करना उग्र चर्चा करना वाक्य दोनों भाई अपनी अपनी कमाई के बारे में नोक जोक करने लगे दूसरा है बात काटना बीच में बोल उठना वाक्य होगा माँ बेटे की बातचीत चल रही थी कि बहन ने बात काटते हुए कहा, मुंह में पानी आना तो खाने की इच्छा होना जलेबी की बात सुनते ही तनिष के मुंह में पानी आ गया छठा प्रश्न और उदाहरण के अनुसार निम्नलिखित शब्दों का वाक्य प्रयोग कीजिए उदाहरण प्रशंसा तो उसका आंसर होगा नींदा अच्छे कार्य करने वालों की प्रशंसा होती है और दूसरा बुरे कार्य करने वालों की निंदा होती है पहला मित्र तो उसका अर्थ होगा दुश्मन विपुल मेरा मित्र है अमी के कई सारे दुश्मन है दूसरा है धूप तो इसका मतलब होगा छाव विद्या धूप में खड़ी है पेड़ की छाव में नितिन बैठा है तीसरा है पसंद तो नापसंद मुझे नियमित छात्र पसंद है मुझे अनियमित छात्र ना नापसंद है चौथा भलाई तो उसका मतलब होगा बुराई अच्छे लोग हमेशा दूसरों की भलाई करते हैं दूसरा बुरे लोग हमेशा दूसरों की बुराई करते पांचवा अधूरा तो पूरा पहला मूर्ख लोग का काम अधूरा छोड़ देते हैं समझदार लोग काम पूरा करते हैं छठा शांत तो अशांत कक्षा में विद्यार्थी शांत रहते हैं तो पढ़ाई में फायदा होता है और कक्षा में विद्यार्थी अशांत रहते हैं तो पढ़ाई में नुकसान होता है प्रश्न छ दिए गए शब्द के लिए समानार्थी शब्द कोष्टक में से ढूंढ कर वाक्य प्रयोग कीजिए उदाहरण सुगंध तो समानार्थी शब्द होगा सुवास फूलों की सुगंध छब को अच्छी लगती है और फूलों की सुवास सबको अच्छी लगती है बहुत तो इसका मतलब होगा ज्यादा मुझे पानी में नहाना बहुत पसंद है मुझे पानी में नहाना ज्यादा पसंद है दूसरा है सरताज तो सर्वश्रेष्ठ आलू सभी सब्जियों में आलू सभी सब्जियों में सरताज है आलू सभी सब्जियों में सर्वश्रेष्ठ है तीसरा है मन भावन इसका मतलब होगा मन पसंद विपुल को गाजर का हलवा मन भावन है विपुल को गाजर का हलवा मनपसंद है चौथा आरोग्य स्वास्थ्य करेला आरोग्यवर्धक सब्जी है करेला स्वास्थ्यवर्धक सब्जी है सातवा प्रश्न है अ निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण चाट कर लिखिए तो राहुल ऊंचा लड़का है तो ऊंचा क्या है विशेषण है पहला रीना लाल गाजर खा रही है तो इसमें लाल होगा विशेषण दूसरा है यह मीठा चीकू है तो मीठा यह विशेषण है तीसरा गिलास में थोड़ा पानी है तो थोड़ा क्या होगा विशेषण होगा चौथा गौरव ने बड़ा खिलौना खरीदा तो बड़ा ये विशेषण होगा पांचवा काला घोड़ा दौड़ता है तो काला ये विशेषण होगा छठा मेरे पास हरी पेन है तो हरी क्या होगा विशेषण होगा छात्र ब निम्नलिखित वाक्यों में से क्रियापद छाटकर लिखिए तो रोहन पढ़ता है तो पढ़ता है क्या होगा क्रिया होगा तो बिना दौड़ती है दौड़ती है यह होगा क्रियापद दूसरा है राजा ने सभा बुलाई तो बुलाई इसका मतलब होगा क्रियापद तीसरा है इरफान पानी पीता है तो पानी पीता पीता है क्रियापद चौथा दी दिया काव्य लिखती है तो लिखती का मतलब होगा क्रियापद पांचवा विराट खेलता है तो खेलता है यह होगा क्रियापद आठवा प्रश्न मातृभाषा में अनुवाद कीजिए पहला है गाजर से हलवा बनता है तो गाजर से हलवो बने छे दूसरा बिरजू चाचा सो गए तो बिरजू काका छू गया तीजू सभी छब्जीओ मेरा बिना मेरे बिना अधूरी है तो बड़ी शाक भाजीओं मारा वगर अधूरी है बिरजू छाछा अपने काम में मशगूल हो गए तो बिरजू काका पोता काम में व्यस्त थी गया પાંચમું કરેલા સ્વાસ્થ્ય કે લીએ બહુત લાભદાયી હે તો કરેલા આરોગ્ય માટે ખૂબ લાભદાયક છે છઠ્ઠું મસાલે રસોઈને સ્વાદ ઓર સુગંધ પ્રદાન કરતે હે તો મસાલા રસોઈને સ્વાદ અને સુગંધ આપે છે